सागर परमार का जय श्री कृष्णा। ये दालचीनी है, नाग केसर, ये काली मिर्च, जीरा, सौंठ और ये लौंग, ये लाल मिर्च, हल्दी और नमक, ये लहसुन और ये हींग है, और ये थोड़ा सा मैंने काला नमक 10 से लगा सकता है, इसलिए इसको कम लेते हैं। ये मैंने ज़्यादा सदस्यों के हिसाब से फार्मूला लिया है, लेकिन अगर एक इंसान 2 इंसान के लिए बनाओ तो कम बनाना चाहिए। ये सर्दी का, इस धरती का सबसे बेस्ट फार्मूला है, लेकिन इसमें सावधानी ये रखनी चाहिए कि गर्भवती स्त्री, छोटे बच्चों और जिनको पेट में अल्सर, सूजन या ऑपरेशन हुआ हो, अंदरूनी पार्ट में बहुत ज़्यादा सूजन हो, या दस्त के साथ खून आ रहा हो, या ब्लडिंग हो रही मासिक धर्म में, या धातु रोग हो, सफ़ेद पानी बीमारी, उनको ये कभी नहीं देना चाहिए। सर्दी, खांसी और कफ रोगों और सर्दी खांसी के साथ कफजन्य अगर ज्वर है, कैसा भी ज्वर हो, तो 24 घंटे के अंदर ज्वर में तुरंत आराम होता है। सर्दी खांसी एक ही दिन में 24 घंटे में ही समाप्त हो सकती है, लेकिन इसको बहुत कम मात्रा में खाना चाहिए। इसको सब्जी दाल के साथ थोड़ा थोड़ा लेना चाहिए, और इनकी जो मात्रा है वो भी बाँट पीस कर इनको, मैं तो सरसों के तेल में फ्राई करता हूँ, लेकिन सबको सूटेबल नहीं होता है। तो आपको जो खाद्य तेल पसंद है, कोकोनट ऑयल के अलावा सोयाबीन, मूंगफली या तिल्ली का तेल, तिल का या सूरजमुखी, या जो भी, कोकोनट ऑयल के अलावा आप कोई सा भी ऑयल ले सकते हैं। घी नहीं ले सकते, कोकोनट ऑयल नहीं ले सकते। और इसको हींग और लहसुन को मंदी आंच पे फ्राई करने के बाद नीचे उतार कर तेल में, फिर गरम तेल में डाल के इनको मिलाना चाहिए। इनको बाँट पीस के मिलाना है, और नीचे उतारने के बाद तेल में मिलाना, क्योंकि जल जाएंगे गरम तेल में अगर उबालोगे तो। और ये चटनी बनेगी बहुत स्वादिष्ट, बहुत ही पाचन शक्ति बढ़ाने वाली, लेकिन गर्म ज़्यादा होने की वजह से इसके साथ कोई भी ठंडा पदार्थ ना खाएं, और ठंडे पानी से नहीं नहाएं ज़्यादा। इसके खाने के बाद ठंडी हवा में ना जाएं। इस प्रकार के परहेज़ अगर आप कर सकते हैं तो खाएं, अन्यथा नहीं खाएं।